afternoon, everyone. I, Mudita Raj, Assistant Professor, Delhi Metropolitan Education, welcome you all to the 12th episode of the Vibrant India series. I also welcome all our viewers who are watching us live on Facebook. Vibrant India series is an initiative of the DME Media School for celebrating 75 years of India's independence. This series will be a year-long exercise. As a part of this series, we invite inspiring personalities for online talk, interview, and interaction with our students. The invited personalities for this series are from all walks of life and from all parts of the country. And today, our special guest is Mr. Sanjay Banerjee, sports journalist, cricket commentator, radio and TV broadcaster with over 3 decades of experience. I welcome you, sir. I would now like to take a moment and introduce Delhi Metropolitan Education to all our viewers. Delhi Metropolitan Education, DME, is an A-grade premier educational institute affiliated to Guru Gobind Singh Indraprastha University, New Delhi, and approved by the Bar Council of India. The institute offers BBA, BALLB, BBALLB with BCI approval and BAJMC programs. DME believes in imparting world-class education to its students while training them to develop and enhance their skills. This education and training enables them in taking up challenge of the industry and creating a space for themselves for their competence and vigor. DME Media School is one of the most promising media institutes in the country. It offers BA in Journalism and Mass Communication. It is recognized as a school focused on the growth of its faculty and students through academic and co-curricular activities. Major flagship events and initiatives of the school include B.G. Varghese Lecture Series, Peer-to-Peer FDP, International Film Festival SIFFI, International Conference ICANN, and Vritika, Convention of Media Students. And the newly added in the list is VIS Vibrant India Series. It is our privilege to introduce you to the guest of the day, Mr. Sanjay Banerjee, the personality for the 12th episode of this VIS series. I request Nandini, student DME, to please introduce our guest of the day. Mr. Sanjay Banerjee is a sports journalist, cricket commentator, radio and TV broadcaster with 3 decades of experience. Sir has vast and diverse experience in the newsroom with organizations like All India Radio, NHK of Japan and Sahara Sangh. He is an approved international level commentator of All India Radio in 3 major sports, cricket, hockey and football. Sir did reporting and commentary for World Cups in all 3 major sports, disciplines, cricket, football and hockey. He has also done reporting and commentary for a number of important non-sports events like Republic Day, Parade from Rajpath, Delhi and flag hosting ceremony. Sir is a visiting faculty in some of the famous universities and journalism institute in the country. He has written number of articles on sports in national dailies, including the reputed magazine Outlook. Sir presently freelances with Star Sports, Sony 10 Sports, Doordarshan, and All India Radio. Let's see some glimpses from his life. Joining us today. It is indeed an honor to host you. I now request Dr. Susmita Bala, Head DME Media School, to please welcome our guest. Ma'am. Thank you, Udita. Welcome everybody in this 12th episode of Vibrant India series. We launched this digital program on August 9 on the anniversary of Quit India Movement. Vibrant India series is a tribute to all those people who made supreme sacrifices for the independence of our motherland. India will be completing 75 years of independence next year.
we have started celebrations this year only. This program has been launched as a part of these celebrations. In the first episode of Vibrant India series, our guest was Brigadier P.K. Saxena, who served the country in two wars. Following this, Madam Bhavreen Kandhari, a known environment activist, Professor Ujjwal K. Chaudhary, senior media educator, Dr. Nakul Parashar, director of Vidyan Prasar, Dr. Monisha Behel, social activist from the Northeast based in Tejpur, Mr. Rajesh Badal, senior journalist, writer, filmmaker, and broadcaster, Colonel R.K. Dagan, professor and advisor at MIT School of Communication, MIT University, Noida, Mr. Ashish Kulkarni, the pioneer of animation industry in India, based in Mumbai, Madam Tripti S. Singhal, an entrepreneur and a startup consultant, and Captain Dharmveer Singh, a versatile personality and an army man, were our guests. In the last episode of Vibrant India series, Madam Jyotika Kalra, former lawyer, author, and currently member of National Human Rights Commission, motivated the students. In the making of this country, we all play our roles as a soldier, doctor, engineer, as educator, journalist, lawyer, environment activist, social activist, as science communicator, filmmaker, and as human rights protector. We also contribute as a sportsperson and a sport journalist. So today, in this 12th episode of Vibrant India series, we have a sports journalist, broadcaster, and commentator with us. He is Mr. Sanjay Banerjee. We all are familiar with his voice. We are fortunate to listen Mr. Sanjay Banerjee today. Thank you, sir, and welcome you in this episode. Thank you all. Thank you, ma'am. Now, without much delay, I request Dr. Ambreesh Saxena, Dean DME Media School and creator and ideator of VIS, the Vibrant India series, to address the gathering and take the program forward. Sir? Thank you, Mudita. It is indeed a matter of great pride and privilege that today we have Mr. Sanjay Banerjee with us. For the last so many days, rather a month or so, I have been trying to persuade him to come for the program, but then he is always so busy in one thing or the other. And obviously, since he is associated deeply with sports, and sports is one thing which always keeps you engaging, and all the sports person that we watch or that we follow, we can always see to that, that all the time they are busy in their routine, which is very strictly followed, right from their practices to participation in the tournaments and all. And same becomes with the sport journalist, because all the time some or the other tournament is happening, and if you are covering it or if you are doing commentary in that event, then obviously you're always busy. लेकिन संजय बनर्जी आई मीन जब से भी हम लोग जानते हैं फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम इट्स डिकेड्स नाउ एंड ही इज सच अ कमिटेड पर्सन सच अ पैशनेट पर्सन अबाउट स्पोर्ट्स दैट ही हैव बीन डूइंग ऑल काइंड ऑफ थिंग्स टू लिव अप टू हिज पैशन सो दैट्स द ग्रेटेस्ट थिंग एंड एज दिस प्रोग्राम इज ऑल अबाउट द मोटिवेशन एंड द इंस्पिरेशन द होल प्रोग्राम हैज बीन कंसीव्ड दैट वे And we are inviting the personalities who are an inspiration in themselves, the way they work, the way they show their commitment. तो वहीं से हमें सभी लोगों को inspiration मिलता है. सिर्फ students की बात नहीं है. आज इस session में there are more students, there are teachers as well. But then we all in our lives, at whatever stage of our life we are, whether we are 20 years old or 60 years old, we always keep getting inspiration from the people
who are doing really something good and who are in a way or the other not only working for themselves but also contributing to the betterment of society or to make the this whole society a better living place. So Sanjay ji us tarah ke log hain jo bahut hi alag tarah se bahut hi commitment ke sath kaam karte hain, and then obviously he is not only into cricket, he is in so many other sports as well, and he has traveled almost all the length and breadth of this globe. So the kind of experience that he carries, which will definitely be enlightening to us all. And as this program goes, in the first segment, we always listen to the guest first. So I request karunga Sanjay Banerjee ji se ki wo is segment pe hame apne bare mein, apni life journey ke bare mein, apne jo bhi challenges hue life mein, jo bhi problems hue, and how he overcame that all to do what he wanted to do. To wo sari चीजें हम जानना चाहेंगे संजय जी। जी सबसे पहले डॉक्टर अम्बरीश सक्सेना साहब आपका मैं शुक्रगुजार हूं, और मैं अपनी बात हिंदी में ही कहना चाहूंगा बिकॉज ये एक भाषा है जो मुझे मेरे दिल के बहुत करीब है, और मैं जब भी बात करता हूं कोशिश करता हूं कि मैं हिंदी में ही अपनी बातों को रखूं। शुरुआत अगर आप कहें तो मुझे लगता है कि ये मेरा एक पैशन था। सारी जिंदगी मैं आपको बताऊं बिल्कुल बातचीत के लहजे में, मेरे पिता भारतीय प्रशासनिक सेवा के एक अधिकारी हैं, थे, मींस अभी हीज अब जॉब में नहीं है बट ही इज वेरी मच अलाइव एंड ही इज 90 इयर्स ओल्ड और अभी जबलपुर में हैं। तो उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं भी यूपीएससी का सिलेक्शन में बैठूं और इस तरह से या तो यूपीएससी करूं या पीएससी करूं। तो वो हर साल मुझे नियम से जैसे ही वो फॉर्म निकलते थे वो भेज दिया करते थे कि आप इसको अप्लाई कर दो, और मैं अप्लाई करता जरूर था लेकिन मेरा मन वहां नहीं था, मेरा मन ऑल इंडिया रेडियो में था। और मुझे लगता था कि मैं अच्छी कमेंट्री कर सकता हूं, और शायद आप यकीन नहीं करें बचपन का सपना था कि मुझे कमेंट्री करनी है। और उसके बाद हुआ ये कि ऑल इंडिया रेडियो में उस समय सिलेक्शन स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जरिए हुआ करते थे इलाहाबाद में, तो मैंने अप्लाई किया और लकीली मेरा सिलेक्शन वहां पर हो गया। और उसके बाद जब स्टेशन डायरेक्टर ने मुझसे पूछा कि भाई आपकी क्वालिफिकेशन बिल्कुल अलग है, आपने पर्सनल मैनेजमेंट किया हुआ है, आपने एमए सोशियोलॉजी किया हुआ है और आप अनाउंसर बनने के लिए ऑल इंडिया रेडियो में आए, तो मैंने उनसे यही कहा कि नहीं सर मेरा ये शौक है, एक तो मैं न्यूज पढ़ना चाहता हूँ, न्यूज में कुछ करना चाहता हूँ, स्पोर्ट्स में कुछ करना चाहता हूँ, कॉमेंट्रीज करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है, और उसके बाद से मुझे मौके मिलने लगे, और धीरे धीरे आप लोगों की शुभकामनाओं से दुआओं से, जैसा कि आपने बताया कि न सिर्फ क्रिकेट में बल्कि तमाम खेलों में लगातार चार बल्कि पांच ओलंपिक्स मैंने कवर किए हैं, एशियन गेम्स हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, क्रिकेट की सीरीज हैं, ये तमाम चीजें हैं। लेकिन मैं जहां चूंकि आज बच्चों के बीच में हूं, आपने मौका दिया है कि मैं छात्रों से बातचीत कर सकूं, और मुझे लगता है कि एक ऐसा अवसर है, एक ऐसा मौका है जो बहुत विरले मिलता है, सब लोगों को नहीं मिलता है, क्योंकि आज बोलने वाले बहुत हैं और सुनने वाले बहुत कम है, लेकिन आज लोग मुझे सुन रहे हैं तो इसलिए मैं अपनी बात रखूंगा। मेरा ये कहना है कि मैंने मेरे घर के तमाम लोगों की कोशिशों के बावजूद उस जॉब को चुना, उस प्रोफेशन को चुना जो मेरे दिल के बहुत करीब था, और मैं इस मामले में अपने आप को शायद भाग्यशाली समझता हूं कि मैं जो चाहता था मैंने वो किया और मैंने उसी लाइन में काम किया। जब आपका इंटरेस्ट, जब आपका पैशन प्रोफेशन में कन्वर्ट हो जाता है तो आप निश्चित तौर पर अच्छा करते हैं। आपका मन है कि आप जिंदगी में एक लेक्चरर बने और आप बैंक में बैठ करके अकाउंट्स देख रहे हैं तो शायद आप उस तरह के पैशन से काम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए पैशन एक ऐसी चीज है वो आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आप जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं। अब पैशन स्पोर्ट्स के लिए, अगर आप स्पोर्ट्स की बात करें तो ये एक ऐसा फील्ड है जहां पर पैशन बहुत जरूरी है। उसकी वजह यह है कि आप अगर सिर्फ जॉब करने के लिए 8 घंटे या 9 घंटे के लिए स्पोर्ट्स जर्नलिज्म नहीं कर सकते हैं, आपको जब समय पड़ेगा तो 15 घंटे 16 घंटे लगातार काम करना पड़ेगा, और फिर वो काम आप तभी कर सकेंगे जब आपका इंटरेस्ट होगा। तो एक तो ये फील्ड ऐसा है कि इसमें
बहुत ज्यादा आपकी रुचि होनी चाहिए, और जब आपकी रुचि हो तभी आप इस क्षेत्र के अंदर आए, और आई एम श्योर कि अगर आप अपने इंटरेस्ट के साथ इसमें आएंगे तो आप शायद बेहतर कर सकेंगे। एक दो चीजें और छोटी छोटी जो चूंकि डॉक्टर सक्सेना ने मुझसे कहा था कि ऐसी बातें जो बच्चों को थोड़ा सा प्रेरित कर सकें, तो मैंने कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया है, लेकिन जो बहुत छोटी छोटी बातें जिससे मैं फील करता हूं कि अगर आप ये करेंगे तो शायद आपको सुविधा होगी, उसमें एक है आपका बैकग्राउंड, जो भी काम आप कर रहे हैं उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। अब एक दो इंसिडेंट्स आपको बताता हूं। मैं जब भी कमेंट्री करता हूं, आज भी पिछले 35 सालों से कर रहा हूं, ऑल इंडिया रेडियो में कर रहा हूं, दूरदर्शन में कर रहा हूं, अब सोनी और स्टार में भी कर रहा हूं, लेकिन पिछले 35 सालों से कमेंट्री करने के बावजूद अगर नेक्स्ट डे मेरा कोई मैच होता है तो शायद रात को मैं थोड़ा सा नर्वस जरूर होता हूं, और उस वजह से मैं तैयारी करता हूं। लोग कहते हैं यार ये क्या जरूरत है इसकी, सामने जो देख रहे हो वो बोलो। बिल्कुल बात ठीक है, सामने जो देखना है वो बोलना है, कमेंटेटर का काम वही है, लेकिन अगर कमेंटेटर अपनी बातों के साथ कुछ फैक्ट्स, कुछ स्टैट्स भी रख सके तो चीजें बहुत अच्छी बन जाती हैं, बेहतर बन जाती हैं। एक बार क्या हुआ, जब मैंने शुरुआत की अपने कमेंट्री के जीवन की, तो मैं बिल्कुल यंग था, मुश्किल से 21.5-22 साल का था, और तो मुझे ऑल इंडिया रेडियो में अपॉर्चुनिटी मिली थी एज एन अनाउंसर ज्वाइन करने की रांची में। तो इंडिया और न्यूजीलैंड की महिलाओं के बीच एक क्रिकेट मैच था, और उसमें मैं कमेंट्री कर रहा था, मेरे साथ कुछ सीजन पुराने कमेंटेटर्स थे। आमतौर पर होता यह है कि कमेंटेटर्स की अगली असली परीक्षा तब होती है जब या तो बारिश हो रही हो या किसी वजह से खेल रुक गया हो, उस समय आपको क्या बोलना है ये सबसे बड़ा मुश्किल काम होता है। और नॉर्मली क्या होता है कि जो सीजन्ड कमेंटेटर होता है, जो सीनियर कमेंटेटर होता है, वो जब अपने जूनियर को देखता है तो उसको लगता है कि अगर ठीक उसी समय वो माइक पकड़ाएगा आपको, ये आप मान करके चलिए, जब बारिश हो रही हो। तो मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, तो जैसे ही बारिश शुरू हुई तो हमारे साथ के जो कमेंटेटर्स थे उन्होंने कहा कि अब फिलहाल यहां पर खेल कुछ समय के लिए रुक गया है, बारिश हो रही है, और आगे क्या स्थिति होगी बताएंगे संजय बैनर्जी। अब संजय बैनर्जी पहला दूसरा मैच कर रहे थे, जाहिर है कि उनकी हालत खराब थी कि क्या बताएंगे, अब सामने कुछ हो नहीं रहा है, बताएंगे क्या, बारिश कितनी देर आप बताएंगे। तो लकीली मैंने तैयारी की हुई थी, इसलिए नहीं कि वो मुझे इस तरह से फंसा देंगे, बल्कि इसलिए कि मुझे ये पता था कि इस तरह के मौके आ सकते हैं। और आज भी एक बार ओबेदुल्ला गोल्ड कप है भोपाल में होता है हॉकी का, उसकी कमेंट्री करने गया था, वो मैच 50 मिनट की देरी से शुरू हुआ, तो मैंने और मेरे जो साथ में कमेंटेटर थे दोनों ने 45 से 50 मिनट बातचीत करते हुए स्टैट्स पे खेलते हुए निकाले, और उसके बाद जब खेल शुरू हुआ। तो एक चीज ये है कि आप अगर अपना बैकग्राउंड तैयार रखेंगे, आप मेहनत करेंगे किसी चीज पर, तो ये मान करके चलिए कि आप उस पर फेल नहीं हो सकते हैं। आप ऐसा नहीं हो सकता कि आप सामने जाकर के बैठ गए और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आपके पास स्टैट्स हैं, आप उनके साथ चल सकते हैं। और होता यह है कि जब आप स्टार्ट करते हैं किसी चीज को तो एक बहुत स्वाभाविक सी नर्वसनेस होती है, और मैं मानता हूं कि थोड़ा बहुत नर्वस होना बहुत अच्छा है आपके बेहतर प्रदर्शन के लिए। आज की दुनिया में, आज की जनरेशन में लोग बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हैं, ये अच्छी बात है, ओवर कॉन्फिडेंट माने कॉन्फिडेंट है, काफी कॉन्फिडेंट है, वो अच्छी बात है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट होना कई बार आपके लिए मुश्किलों का सबब बन सकता है। तो ऐसे में जरूरी है कि आप उन चीजों को थोड़ा सा अपने साथ रखें, तैयारी करें। और कई मौके ऐसे होते हैं, कई बार जैसे वर्ल्ड कप कमेंट्री के लिए हम गए थे 2002-03 में साउथ अफ्रीका में, और मुझे याद है कि हम लोग लास्ट डे वहां पहुंचे थे, मींस जिस दिन टूर्नामेंट शुरू हो रहा था उससे सिर्फ एक दिन पहले, तो आकाशवाणी के जो स्टूडियोज वगैरह मिलने थे वो नहीं मिल पाए थे, और हम लोगों को सीढ़ियों पर बैठ करके कॉमेंट्री करनी पड़ी थी, और उस समय इतनी ठंड थी कि ये समझ में नहीं आ रहा था कि आप बाहर बैठ करके कैसे कमेंट्री करेंगे, लेकिन करना पड़ा। और कुछ नहीं मिला तो वो जो जो इंस्ट्रूमेंट वगैरह साफ करने के जो डस्टर्स थे वही हमने कान में बांधे, नाक में बांधे, और फिर उस तरह से कमेंट्री करने लगे। तो इस तरह की सिचुएशन आमतौर पर होती है। और एक चीज और है कि मुझे लगता है इतनी चूंकि 35-36 साल से मैं कमेंट्री कर रहा हूं, मुझे लगता है कि
नई जनरेशन का आना, नए टैलेंट का आना बहुत स्वाभाविक सी प्रक्रिया है। आपको उसे खुले हृदय से स्वीकार करना होगा और जो लड़के जो बच्चे कमेंट्री में अच्छा कर रहे हैं उन्हें लगातार सपोर्ट देना होगा, उन्हें प्रेशर देना होगा, उन्हें बारिश के दौरान माइक नहीं पकड़ाना होगा, उन्हें उस समय माइक देना होगा जब वो सहज महसूस करें, जब वो कॉन्फिडेंट महसूस करें। तो ये बहुत जरूरी। कई बार होता क्या है कि आप ये सोचते हुए कि यार मैं इतने साल से कमेंट्री कर रहा हूं, ये नए लोग आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि अब मेरा समय समाप्त हो जाए। वो तो समय समाप्त होना है, सबका समय समाप्त होना है, एक जनरेशन नई आएगी, आपको अलग होना होगा। तो उसे ग्रेसफुली एक्सेप्ट कीजिए, क्योंकि आज की जनरेशन में टैलेंट है, जबरदस्त टैलेंट है, वो बहुत अच्छा कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि पहले की तुलना में लापरवाही का जो प्रतिशत है वो कहीं ज्यादा है। उस तरह की मेहनत, उस तरह की शिद्दत के साथ तैयारी का जो आलम है वो अब बहुत रेयर देखने को मिलता है। मैं प्रो कबड्डी करता हूं और पिछले 7 सीजन से प्रो कबड्डी में कॉमेंट्री कर रहा हूं स्टार स्पोर्ट्स के लिए। एक दो बार ऐसे एग्जाम्पल्स आए कि किसी नए को कमेंट्री में बुलाया गया मौका देने के लिए, अवसर देने के लिए, और वो बिना किसी तैयारी के आते हैं और आकर के पूछते हैं कि आज कौन सा मैच है या क्या है, तो बड़ी हैरत होती है कि कॉन्फिडेंस का ये लेवल कहां से आया। अभी तो आपने माइक पकड़ा नहीं लेकिन इतना कॉन्फिडेंस। तो ये मुझे लगता है कि बच्चों को इस चीज से बचना चाहिए। और एक बेसिक चीज है कि अगर कुछ भी काम करें, आप वही काम करें जिसमें आपका पैशन हो, जिसमें आपकी दिलचस्पी हो, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। और होता है कई बार मजबूरी में नौकरी तो ऐसे नहीं है कि हम जो चाहेंगे वो मिल जाएगी, नौकरी वही मिलेगी जो जिसके लिए हम पात्र होंगे या जिसके लिए हम क्वालिफाइड होंगे। तो उसका ख्याल रखना होगा। कोशिश ये होनी चाहिए कि अगर आप जॉब वो नहीं भी कर रहे हैं तो पार्ट टाइम, कई लोग ऐसे हैं जो ब्रॉडकास्टिंग को एक जॉब की तरह नहीं बल्कि पार्ट टाइमर्स के हिसाब से देखते हैं, और ये भी एक तरीका है अपने सपनों को, अपनी ख्वाहिश को पूरा करने का। तो एक तो पैशन बहुत जरूरी है, दूसरा आप जो भी काम कर रहे हैं उसके लिए शिद्दत के साथ तैयारी करिए, बढ़िया बैकग्राउंड तैयार कीजिए, और बाकी जो चीजें होती हैं वो तो खैर चलती रहेंगी। तो ये 2-3 चीजें, और जो यंग टैलेंट है उसको ऊपर आने दीजिए, उसको आगे बढ़ने दीजिए, उसको प्रेशर दीजिए, उसको आगे बढ़ने के अवसर दीजिए। जब वो आगे बढ़ेगा वो आपको अच्छी तरीके से याद करेगा, वो आपका सम्मान करेगा। तो ये चीज बहुत जरूरी है इस लाइन के अंदर। मेरा ख्याल है कि जो बेसिक चीजें थी वो यही थी डॉक्टर साहब जो मैं बोलना चाह रहा था खासतौर पर। और इसके अलावा तो बाकी यही है कि 30-35 वर्षों से कमेंट्री कर रहा हूं लगातार, और शायद ही अब कोई स्पोर्ट्स ऐसा बाकी हो। अभी रिसेंटली ओलंपिक किया, टोक्यो ओलंपिक किया, इससे पहले रियो किया, लंदन किया, बीजिंग किया और एथेंस किया। तो ये सब किया जो कुछ करना था, मुझे लगता है कि जिंदगी में मैंने अपने तरफ से वो करने की कोशिश की है। आई एम बहुत ही संतुष्ट अपने प्रोफेशन से, अपने प्रदर्शन से, और मुझे कभी किसी के सहारे की जरूरत नहीं पड़ी मुझे ऐसा लगता है। और जो किया अपनी क्षमता अपनी दम पर किया, और वो कोई तभी कर सकता है जब वो किसी चीज के लिए पूरी तरह से तैयार हो। धन्यवाद संजय जी। कुछ चीजें हैं जो ऑब्वियसली मेरे दिमाग में आ रही हैं और काफी और सारे लोगों के दिमाग में भी होंगी निश्चित रूप से। और जो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपने बताई कि आपके जो फादर थे वो प्रशासनिक सेवा में, भारतीय प्रशासनिक सेवा में थी, और एक जो कॉमन प्रॉब्लम आती है जो हर एक जनरेशन में आती है, आज की जनरेशन के साथ भी है, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पढ़ रहे हैं वो उनके सामने ये बड़ा चैलेंज होता है कि वो क्या करें। ठीक है कि अब एवेन्यूज ज्यादा हैं आज से 20-30 साल पहले की बनिस्बत, लेकिन फिर भी एक मुश्किल सवाल होता है कि किस प्रोफेशन में जाएं, क्या करें, अपने मन से कुछ चूज करें या अपने पेरेंट्स के कहने से करें या अपने पीयर्स के दबाव में करें। ये बहुत सारी चीजें हैं और बहुत समय तक लोग ये स्टूडेंट्स जो है वो बहुत क्लियर नहीं हो पाते कि वो क्या करना चाहते हैं, जहाँ आए वो एक्चुअली वो सचमुच उनके लिए है कि नहीं है। तो और दूसरा जो घर के अंदर जिस तरह का एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पैदा होता है, एक मतभेद होता है, फादर कुछ और कहते
रहता है, बच्चा कुछ और करना चाहता है, तो उस लिहाज से आपको क्या किसी तरह का कोई कन्फ्रंटेशन, कोई टकराव झेलना पड़ा, क्योंकि आपने वो नहीं किया जो आपके फादर करना करवाना चाहते? जी। देखिए अमरीश जी, मैं आपको बताऊं कि जब मैं पहली बार कैजुअल अनाउंसर बना, एक कैजुअल अनाउंसर ऑल इंडिया रेडियो में होता है, आप जानते हैं, महीने में 6 दिन की ड्यूटी मिला करती थी किसी जमाने में। तो जब पहले दिन मैं बना तो मेरे फादर, उस समय मैं जबलपुर में था और फादर कटनी में पोस्टेड थे, 90 किलोमीटर दूर है, तो उन्होंने सुना मैंने बोला मीडियम वेव 254.4 मीटर फलाना ठिकाना जो होता अनाउंसमेंट किया, उन्होंने सुना और वो 10 बजे वहां से चल करके मुझे बधाई देने के लिए आए जबलपुर, कटनी से जबलपुर, ठीक है। तो ये उन्होंने तब किया जब मैं पार्ट टाइम के हिसाब से वो काम कर रहा था, लेकिन जब मैंने इसे अपने प्रोफेशन के रूप में चुना वो बहुत नाराज हुए और उन्होंने 1 महीने तक मुझसे बात नहीं की, खाली इसलिए कि तुमने ये जिद क्यों की, तुम ये समझ नहीं रहे हो तुम्हारा करियर क्या होगा, तुम्हारा भविष्य क्या होगा। हो सकता है कि मैंने जहां ज्वाइन किया था, अगर मैं मुझे कुछ अवसर नहीं मिलते तो शायद मेरा भविष्य कुछ नहीं बनता और मैं उसी पद पर ही रिटायर होता, आकाशवाणी और दूरदर्शन में जो प्रमोशन का हाल है वो सबसे सबको पता है। लेकिन किस्मत थी कि मुझे मौके मिले एंड आई एम वेरी हैप्पी कि आज मुझसे ज्यादा वो खुश हैं, वो कहते हैं कि नहीं ठीक है जो किया है वो ठीक किया, अपने मन से किया है। और आई एम श्योर के मन से करना, मन से मैंने इसलिए किया कि मुझे उसका बहुत इंटरेस्ट था, मुझे उसमें बहुत दिलचस्पी थी। और अमरीश भाई, इसमें दिक्कत ये होती है कि आज की जमाने में ना कई तरह के दखलंदाजी है, आप उसे दखलंदाजी कहें या सलाह कहें, माता पिता दखलंदाजी नहीं करते, वो सलाह देते हैं लेकिन आप उनकी सलाह को टाल नहीं सकते। कई बार उनकी सलाह के सामने बच्चों को सब्जेक्ट चूज करने पड़ते हैं, उनकी सलाह के सामने अपना करियर चूज करना पड़ता है। तो उसमें क्या होता है कि जैसा कि मैंने कहा कि पैशन और प्रोफेशन दोनों चीजें एक साथ नहीं मिल पाती, और जब वो दोनों चीजें नहीं मिल पाती हैं तो वो सक्सेस की रेसिपी शायद नहीं बन पाती है, वो जिंदगी जीने की रेसिपी बन जाती है, कामयाबी की रेसिपी नहीं बनती। कामयाबी या एक कंटेंटमेंट जो आप कहते हैं अंदर से संतुष्टि का जो भाव है, उसके लिए जरूरी है कि उन दोनों का मिलन हो। और उसके लिए हो सकता है कि अगर आप खुद इतने कॉन्फिडेंट हैं कि नहीं आप ऐसा कर सकते हैं, कर लेंगे, तो फिर आप आगे आइए और जो फील्ड आपको पसंद है उसकी पहले तो समुचित क्वालिफिकेशन लीजिए, पूरी पात्रता हासिल कीजिए, और जब आप क्वालिफाइड हो जाएं तब आप फिर जॉब के अवसर तलाशिए। एक बार जॉब मिलेगा आप बेहतर करेंगे। एक चीज और, एक छोटी सी चीज और जो मैं मिस कर गया था, वो ये कि हम लोग लाइफ में इन्वेस्टमेंट सिर्फ पैसे का करते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट मेहनत का भी होता है। मैं ऐसा नहीं कि मैं, आपने बोलने का मौका दिया तो मैं अपनी तारीफ कर रहा हूं बैठ करके, ये मामला नहीं है। मैं सिर्फ बच्चों को एक बताना चाह रहा हूं कि मैंने जब ज्वाइन किया एज एन अनाउंसर तो मेरा ख्वाब तो था न्यूज पढ़ना, मैं न्यूज पढ़ना चाहता था। अब अनाउंसर और न्यूज रीडर ये बिल्कुल अलग अलग पोस्ट होती हैं और इनके लिए एक न्यूज रूम में जाना पड़ता है और एक आपका स्टूडियो का है। तो मैं तब जस्ट आई वॉज 22, तो अनाउंसमेंट के लिए मेरी तो ड्यूटीज लगती थी। मॉर्निंग में जिस दिन मेरी ड्यूटी नहीं होती थी अनाउंसमेंट की, मैं रोज न्यूज रूम में जाता था और वो जो एजेंसी के कागज होते थे पीटीआई यूएनआई के, वो कागज वहां से फाड़ता था और उन सबको अलग अलग न्यूज में कि कौन सी स्पोर्ट्स की न्यूज है, कौन सी बिजनेस की न्यूज है, सब बना करके रखता था, जो प्रैक्टिकली एक ऑफिस बॉय का काम था। लेकिन मेरा उसमें इंटरेस्ट था और आप बिलीव नहीं करेंगे कि वो करते करते ऐसी आदत हो गई वहां के लोगों को, मेरी तो जो आदत हुई उनकी आदत हो गई कि वो कहने लगते थे संजय कल आ रहे हो ना, तो वो मुझे सुनकर के बड़ा अच्छा लगता था कि देखो मेरी पूछ हो रही है, मेरी डिमांड हो रही है, लोग मुझसे पूछ रहे हैं। पहली बार उन्होंने मुझे एक न्यूज आइटम बनाने के लिए दिया और ट्रांसलेशन के लिए, वो मुश्किल से 3 या 4 लाइन का न्यूज आइटम था, उसको मैंने बनाया और जब मेरा नाम उसमें नीचे गया, संजय जो न्यूज बनाता है उसका नीचे नाम आता है लेफ्ट में ऑब्लिक और जिसने बनाया, तो वो मैं कई दिन तक वो मेरे दिमाग में बैठा रहा, वो संजय जिस तरह से उन्होंने लिखा था। तो मेरा ये कहना है कि वो मेरा इन्वेस्टमेंट था, उसके मुझे पैसे नहीं मिले, वो मेरा जिंदगी के लिए इन्वेस्टमेंट था। इसी तरह से स्पोर्ट्स का, आकाशवाणी पटना में एक प्रोग्राम होता है स्पोर्ट्स कैंप,
मैं टोक्यो में था, वहां भी मैंने एक प्रोग्राम शुरू किया स्पोर्ट्स कैंप, और यहाँ आपका दिल्ली से भी एक स्पोर्ट्स कैंप शो होता है एफएम पर, वो भी मेरा ही शुरू किया हुआ है। तो ये इसके लिए मुझे अलग से पैसे नहीं मिलते थे, इसके लिए मुझे वहां जाने की जरूरत नहीं थी, लेकिन मैं जाता था। मैं दिन के 3 घंटे 4 घंटे अलग से खपाता था सिर्फ इसलिए कि मुझे इसका एक्सपीरियंस मिलता था, और अगर कोई मेरी तारीफ करता था तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। तो मुझे लगता है कि वही पैशन था कि तब मैंने इन्वेस्ट किया, और उसके बाद मैं सारी जिंदगी बैठ करके मैंने स्पोर्ट्स किया और स्पोर्ट्स की खूब फसल काटी, एंड आई एम वेरी हैप्पी। तो संजय जी, जिस तरह से आपकी यात्रा चली, तो शुरू में तो आपका सिर्फ पैशन रेडियो के साथ था, रेडियो में काम करने के लिए था, और वो अनाउंसर से होते हुए न्यूज रीडर तक गया। लेकिन ये किस समय आपको ये एहसास हुआ कि इसके आगे भी कुछ है? क्या आपने पहले से उसको सोचा था कि ये समय के साथ होता गया, अचानक हुआ, किसी घटना की वजह से हुआ, या आपने पहले से कुछ कैलकुलेट किया था कि इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में भी कुछ करना है? अब देखिए, हुआ ऐसा अमरीश जी के रेडियो मुझे 20 साल करना था, ये तय है, उससे ज्यादा करना नहीं था, क्योंकि उसके बाद जॉब पेंशनेबल हो जाता था। तो मैंने बहुत पहले ही सोचा हुआ था कि मैं 20 साल बाद छोड़ूंगा, क्योंकि जिंदगी एक है और काम अनेक है। तो इसलिए मैंने सोचा था कि उसको छोड़ करके मैं दूसरी जो संभावनाएं हैं उनको तलाशूंगा। मैं न्यूज में था, प्योर न्यूज में था, लोकसभा इलेक्शन, राज्यसभा इलेक्शन, इन सब पर डिस्कशन और वो जो तमाम चीजें होती हैं वो करता था। लेकिन 95 से 98 तक मैं एनएचके में था जापान में, और वहां से लौटने के बाद मुझे मौका मिला 98 ओलंपिक्स में ऑल इंडिया रेडियो की एक न्यूज में एक छोटी सी टीम बनी थी 3-4 लोगों की। तो उसमें मैंने भी कहा कि भाई मैं स्पोर्ट्स करता रहा हूँ, स्पोर्ट्स जानता हूँ, कॉमेंट्री करता हूँ, तो मुझे प्लीज आप उसमें डाल दीजिए। तो उसमें मुझे डाल दिया गया, और उसके बाद से फिर संभावनाओं के द्वार जो हैं वो खुद ब खुद खुलते रहे। तो ये जो मेरा शौक था, जैसा कि आपने कहा कि ये करना है, ये दिमाग में पहले से तय था। मींस अब कोई आदमी तय करके ही सब कुछ नहीं कर लेता, उसके लिए उसकी किस्मत भी साथ होनी चाहिए, और दूसरी बात कि उस तरह के मौके भी मिलने चाहिए। तो मैं शुक्रगुजार हूं कि मुझे वैसे मौके भी मिले, और शायद मेरे भाग्य ने भी मेरा साथ दिया कि स्पोर्ट्स में जो भी करना चाहिए था मैंने किया, और धीरे धीरे जो है चीजें खुद ब खुद खुलती गई। एक बार अगर आप अपनी जड़ें कहीं जमा लेते हैं, लोग आपको पहचानने लगते हैं, लोग आपके नाम से वाकिफ हो जाते हैं थोड़ा सा, तो फिर संभावनाओं के द्वार खुद ब खुद खुलते जाते हैं। फिर आपको प्रयास की जरूरत नहीं होती। आपको प्रयास कब करना है? जिस उम्र में अभी वो बच्चे जो मुझे शायद सुन रहे हैं, इस उम्र में उनको प्रयास करना है। ये एक ऐसा इन्वेस्टमेंट का टाइम है लाइफ का कि इस समय अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो सारी जिंदगी फसल काटेंगे। इस समय अगर आप मस्ती करेंगे, इस समय अगर आप सिर्फ नौकरी करेंगे तो फिर सारी जिंदगी आप नौकरी ही करेंगे, ये मान करके चलिएगा। इसलिए ऐसा कुछ करने की जरूरत हो जो सामान्य से अलग है। एवरेज बन करके सामान्य रह करके जिंदगी काटना अलग बात है, और कुछ करके आत्मसंतुष्टि के साथ जिंदगी काटने का जो सुख है उसका एहसास अलग बात है। संजय जी, आपने स्पोर्ट्स स्कैन की बात की, तो अगर आप कुछ और बताना चाहें और बताएं कि ये किस तरह का प्रोग्राम है, क्या कल्पना थी, किस तरह से शुरू किया था, और आप उसके माध्यम से क्या करना चाहते थे? देखिए अमरीश जी, उस समय आकाशवाणी में इस तरह की कोई चीज नहीं थी, शुरुआत नहीं थी। आकाशवाणी बहुत पुरानी संस्था है और आकाशवाणी समाचार बहुत पुराना है, लेकिन इस तरह का कुछ नहीं था कि स्पोर्ट्स अलग है, बिजनेस अलग है। ये वही दौर है जब 2001-02 के पास धीरे धीरे जो नीच जर्नलिज्म जिसे आप कहते हैं उसकी शुरुआत हुई, और चूंकि ओलंपिक में हम लोगों ने काम किया था, स्पोर्ट्स में मैं रिपोर्ट्स बनाने लगा। मेरी रिपोर्ट्स चूंकि बंगला भाषी हूं तो बंगला में भी जाती थी, उर्दू के लफ्जों का इस्तेमाल करता हूं उर्दू में भी जाती थी, अंग्रेजी थोड़ी बहुत लिख लेता था, बोल लेता था, अंग्रेजी में भी जाती थी और हिंदी में, तो 4 भाषाओं में मैं अपने वो दिया करता था जैसे आप रिपोर्ट कहते हैं न्यूज के लिए। तो धीरे धीरे शायद न्यूज के लोगों को यह महसूस हुआ कि एक 15 मिनट का स्पेशल प्रोग्राम सिर्फ स्पोर्ट्स का किया जाए, और उसमें तब FM नहीं थे, तब टेलीविजन चैनल्स की ये बाढ़ नहीं थी, और स्पोर्ट्स का जो कवरेज था, आप बिलीव नहीं करेंगे, जाने माने देश के जो पत्रकार हैं, टॉप मोस्ट जो एडिटर्स हैं,
उनके मैसेजेस आते थे, उनके संदेश आते थे कि ये स्पोर्ट्स कैन बहुत ही यूजफुल प्रोग्राम है, क्योंकि इस प्रोग्राम के अंदर हम किसी भी खबर को न सिर्फ लेते थे बल्कि एक एक्सपर्ट के साथ उसे डिस्कस करते थे और उसके तमाम आयामों से अपने श्रोताओं को परिचित कराते थे। तो वो समय 2002-03 के आसपास आकाशवाणी ने पहली बार एक स्पोर्ट्स का अलग सेगमेंट, एक अलग सेक्शन बनाया और बिजनेस का भी बनाया, आप वाकिफ हैं उससे। तो वो चीजें 2001-02 के बाद शुरू हुई और अब तो खैर सब चीजें अलग अलग चल रही और बहुत अच्छी चल रही। संजय जी, आपने भाषा की बात की, क्योंकि अभी आज के जनरेशन में भी भाषा को लेके बहुत तरह की चीजें एक साथ हो रही हैं। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन ज्यादातर कॉलेजेस में इंग्लिश है, जॉब्स ज्यादातर हिंदी में हैं। एक तो ये जो विरोधाभास की स्थिति है, दूसरी एक बड़ी समस्या है कि जो भी आज का स्टूडेंट काम करना चाहता है वो भाषा के स्तर पे भले ही अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई करे, अंग्रेजी भी उसकी उतनी अच्छी नहीं होती जितनी मार्केट की रिक्वायरमेंट होती है, हिंदी भी अच्छी नहीं होती भले ही मदर टंग हिंदी है, और दूसरा इसके अलावा उसे कुछ नहीं आता। जैसे आपने चार भाषाओं की बात की कि आप कर रहे थे, तो ये जो भाषा का ज्ञान है वो मतलब हम पूरा मीडिया की बात करें, पत्रकारिता की बात करें इन जनरल, और स्पोर्ट्स की बात करें इन पर्टिकुलर, वो भाषा का ज्ञान कितना महत्वपूर्ण है और उसमें थोड़ा सा और पारंगत होने के लिए किसी भी स्टूडेंट को क्या करना चाहिए? अमरीश जी, भाषा जो है वो श्रृंगार है। हम और आप जो बात कर रहे हैं या हम कमेंट्री कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, अगर हमारी भाषा अच्छी नहीं है, आवाज और भाषा अगर आपकी ठीक नहीं है, तो फिर उसका मतलब नहीं है। और भाषा एक इतनी खूबसूरत चीज है कि अगर आप उसमें प्रवीण हैं, अगर आप उसमें दक्ष हैं, या और दक्षता ऐसे नहीं हासिल हो जाती, दक्षता आप बात करते हैं लोगों से, आप हिंदी में बात करें, लोगों से आप अंग्रेजी में बात करें, तो नए शब्द आते हैं, उन शब्दों को दिमाग में बैठाइए। ऐसा नहीं कि बात करके आगे निकल जाइए, अगर कोई शब्द आता है उसे नोट कीजिए, दिमाग में रखिए और उसका इस्तेमाल कीजिए। तो इस तरह से भाषा थोड़ी सी सुधरती है। आपने हिंदी और अंग्रेजी का जिक्र किया, ये एक बहुत बड़ी विडंबना है और ये मेरे मन का एक बहुत बड़ा दर्द भी है। दर्द ये है कि हिंदी में अगर आप जरा सा भी कोई एक शब्द यूज कर लें जो सामान्य बोलचाल की भाषा का ना हो, तो आपको ज्ञान देने के लिए आपका प्रोड्यूसर सामने खड़ा होगा, नहीं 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 नहीं, बोलचाल की भाषा वाली हिंदी रखिए, ये कठिन शब्द मत इस्तेमाल कीजिए। लेकिन अंग्रेजी में अगर आप कठिन शब्द इस्तेमाल करेंगे तो आपकी तारीफ होगी, वाह क्या बढ़िया शब्द इस्तेमाल करता है। तो ये हम लोगों की भाषा के साथ एक, जिसे आप कहते हैं हिंदी और अंग्रेजी का एक खेल चल रहा है, जिसे आप भारत और इंडिया का खेल भी कहते हैं, तकरीबन वही खेल है ये। और ये दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य है। आप अंग्रेजी के अच्छे शब्दों की प्रशंसा करते हैं और हिंदी के अच्छे शब्दों को बोलने से रोकते हैं। ये आज के प्राइवेट चैनल्स में, तमाम जगहों पर, इवन गवर्नमेंट चैनल्स में इन्हीं चीजों की वो है कि आप नहीं, हिंदी में अगर आपको बोलना है तो बोलचाल की भाषा होनी चाहिए और अंग्रेजी में अगर आपको बोलना है तो पांडित्य की भाषा होनी चाहिए। और उसकी वजह ये है, आप देख लें, आप अपने स्टूडेंट से, मैंने मुझे क्षमा करें, कोई अन्यथा नहीं लेंगे, 69, 79 और 89 का अगर आप हिंदी शब्द पूछ लें तो आई एम श्योर के उसमें से ज्यादातर लोग नहीं बता सकेंगे कि क्या है। तो ये दुर्भाग्य है, इसलिए हिंदी का जख्म अगर आप मेरा ना छेड़े तो बेहतर है, आपको एक घंटा और देना पड़ेगा। लेकिन एक चीज संजय जी हम लोग जानना चाहेंगे, क्योंकि आपने कहा और हम जानते भी कि आप बांग्ला भाषी हैं, तो आपको मतलब ये हिंदी कहाँ से, विरासत में आ गई, आसपास से आ गई, कि आपने अपने से अर्जित की, कैसे किया? नहीं, मैं गलत नहीं बोलूंगा, ये खुद ब खुद आ गई। और उसकी वजह यह है कि मेरे फादर का एमपी कैडर था, तो वो जहां जहां जाते थे, हम लोग फैमिली साथ ही साथ जाती थी, तो छतरपुर, सागर, जबलपुर, भोपाल, इन जगहों पर उनकी पोस्टिंग हुआ करती थी। और मध्य प्रदेश में हिंदी है, मध्य प्रदेश में हिंदी का वर्चस्व आज भी है और यहाँ अच्छी हिंदी बोली जाती, इसमें कोई शक नहीं। तो मुझे जो हिंदी मिली वो खुद ब खुद मिली, ये अलग बात है कि उसे हो सकता है कि मैंने 10%, 20% तराश लिया हो, थोड़ा सा बेहतर कर लिया हो, क्योंकि मेरा प्रोफेशन वही है, मेरी जरूरत वही है, तो मैंने उस हिसाब से शायद उसको बेहतर कर लिया हो, लेकिन ये खुद ब खुद है, इसके लिए मैंने कभी कोई प्रयास नहीं किया। तो आपने कभी बांग्ला भाषा में कमेंट्री करने की कोशिश नहीं की या कुछ ऐसा कोई मौका? मेरी इच्छा बहुत है और मैंने प्रयास भी किया, लेकिन
अब जैसा कि मैंने आपको बताया, बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन मध्य प्रदेश, तो हम लोग घर में मींस माता पिता के साथ बंगला ही बात करते हैं, वो उसी भाषा में बात करनी होती है, अन्यथा वो नाराज हो जाते हैं। अभी भी 90 वर्ष उम्र हो गई लेकिन डांटने में पीछे नहीं रहते हैं, तो वो अभी भी नाराज हो जाते हैं अगर हम बंगला में बात ना करें। लेकिन भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ, बच्चों के साथ अब तो पूरी तरह से हिंदी हो गई, तो हिंदी बंगला पूरी तरह से मिक्स हो गई है। और जो मैंने आपको बताया कि हिंदी के साथ ये एक विडंबना है कि हिंदी में आप कठिन शब्द इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, अंग्रेजी में कर सकते हैं, बंगला में खूब कर सकते हैं। बंगला में जो कमेंट्री आप सुनते हैं उसमें आप देखें, अगर आप वो 10 वर्ड यूज कर रहे हैं तो 6 आम बोलचाल की भाषा से अलग होंगे, लेकिन उसमें पांडित्य के प्रदर्शन की जरूरत है तो वो करते हैं। और इसलिए शायद उतनी अच्छी बंगला हमारी नहीं है, हम लोगों की नहीं है, इसलिए मैं उसमें स्ट्रगल करता हूं, तो थोड़ा बहुत कोशिश करता हूं बीच बीच में। लेकिन ये बंगला में मैं न्यूज रिपोर्ट फाइल करता था, और साउथ अफ्रीका में हम लोग जब 2002-03 वर्ल्ड कप करने गए थे तो रात 2:30 बजे मैं उठता था, और हालांकि डिस्पैच लिख करके रात को सोता था, हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, बंगला, 4 लैंग्वेजेस में। अब जब वहां 2:30 बजते थे तो यहां 6:30 बजते थे सुबह के, तो आकाशवाणी शुरू हो जाती थी, वो न्यूज का 8 बजे के न्यूज के लिए जो वॉइस कास्ट होते थे, यहां से फोन जाता था 6:30 बजे। अब चूंकि उस समय हम लोगों को रूम जो मिलते थे वो शेयर रूम मिलते थे, अब मेरे साथ एक कमेंटेटर दूसरा सो रहा होता था, तो मुझे ये लगता था कि मैं अभी बैठ ये रिपोर्ट्स पढ़ूंगा, रिकॉर्ड कराऊंगा तो वो डिस्टर्ब होगा, तो मैं बाथरूम में जाता था, दरवाजा बंद करता था और वहां पर जाकर के वो रिपोर्ट्स पढ़ता था जो कि आकाशवाणी उसको अगले दिन सुबह ब्रॉडकास्ट करती थी। तो वहां पर मैंने बंगला का खूब इस्तेमाल किया है, वहां मैं बंगला हर रोज रिपोर्ट भेजा करता था, क्योंकि वो बंगला मैं लिख करके पढ़ता था और एक्सटेम्पोर में थोड़ा सा उतना सहज में महसूस नहीं करता हूं। जी, अच्छा, आपने लगभग सारे ही स्पोर्ट्स कवर किए हैं, लेकिन मेरे ख्याल से आपने सबसे ज्यादा क्रिकेट को समय दिया है, और कमेंट्री भी आपने क्रिकेट की, ओडीआईज की, टेस्ट मैचेस की, सभी की लंबे समय तक की है। तो अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आप क्रिकेट वर्सेस अदर स्पोर्ट्स, आपका किस तरह का एक्सपीरियंस रहा, कैसे आप उसको बता सकते हैं? देखिए, मुझे लगता है कि क्रिकेट जो है उसमें एक बहुत ही प्रोफेशनल अप्रोच बिल्कुल साफ छलकता है, हॉकी में इमोशनल अप्रोच छलकता है। हॉकी मुझे याद है कि आज से 10-15 साल पहले जब बॉल लेकर के कोई फॉरवर्ड निकलता था और उसकी कमेंट्री करते हुए रोंगटे खड़े हो जाते थे, इस तरह का एहसास होता था हॉकी की कमेंट्री में। और हॉकी चूंकि हमारे सबके दिल के बहुत करीब है, हमने 8 ओलंपिक गोल्ड मेडल्स जीते हैं जितने दुनिया में आज तक किसी दूसरी टीम ने नहीं जीते, दूसरे देश ने नहीं जीते, तो वो बहुत दिल के करीब है। और जब कोई हमारी अपनी चीज जो हमारी संपत्ति हो वो लुट जाए, वो दूसरों के पास चली जाए, और तो वो तो फिर बहुत दिल के करीब होती ना यार, ये हॉकी हमारा गेम था, हॉकी चला गया। तो वो हॉकी इस आप कह सकते हैं कि पहला प्रेम है। लेकिन क्रिकेट चूंकि ज्यादा प्रोफेशनल है, ज्यादा पेशेवर है, तो वो लगातार होती रहती है देश के अंदर। आईसीसी का जो कैलेंडर है वो इतना व्यस्त कैलेंडर है कि उसमें से 2-3 दिन आगे पीछे भी आप देखें, अभी 5वां क्रिकेट टेस्ट मैच जो इंडिया इंग्लैंड का हुआ नहीं हो सका, उसे टालना पड़ा, उसे पीछे नहीं किया जा सका, तो बिल्कुल भी गैप नहीं होता, इतना ज्यादा क्रिकेट है। और क्रिकेट अब पैसा है, पैसे की सबको जरूरत है, जरूरत नहीं भी हो तब भी जरूरत है, चाहे वो बीसीसीआई हो, आईसीसी हो, सबको पैसा कमाना है, तो इसलिए क्रिकेट एक के बाद एक होता है। लेकिन अभी कुछ अच्छे स्पोर्ट्स आए हैं, उसमें कबड्डी का भी जिक्र करना चाहूंगा, ये हमारे देश की आप जिसे जमीन कहते हैं उससे जुड़ा हुआ खेल है, भारत इसमें लगातार अच्छा करता रहा, 1990 से एशियन गेम्स में लगातार भारत में गोल्ड मेडल जीते हैं, लेकिन इस बार वो नहीं हो सका, तो ये कबड्डी भी ऊपर आ रहा है और लोगों का इंटरेस्ट अब इस ओर बढ़ रहा है। हमारे यहां फुटबॉल पॉपुलर है, लेकिन यूरोपियन फुटबॉल पॉपुलर है, इंडियन फुटबॉल उस तरह की पॉपुलैरिटी नहीं हासिल कर सकी है। उसकी वजह है कि उसका वो जो एक पेशेवराना अंदाज होना चाहिए उसको प्रमोट करने का, उसको ऊपर लाने का, वो उसमें वो दक्ष नहीं है जो फेडरेशंस हैं या उसके उससे जुड़े अधिकारी हैं। इस मामले में क्रिकेट ने बाजी मारी है, और क्रिकेट भारत के लिए, सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि एशिया के लिए सबसे बड़ा खेल है, इसमें कोई शक नहीं।
आपने इतने सारे ओलंपिक गेम्स कवर किए हैं, तो व्हेन यू लुक बैक कि जो भी आपने गए और वहाँ सारा कवरेज किया, उसको लेके कोई ऐसी खास बात, कोई ऐसी चीज जो बहुत मेमोरेबल हो, जो आप हमेशा याद करते हो, हम लोगों के साथ अगर उसको शेयर करना चाहें। देखिए ओलंपिक का तो नहीं, मैं एमएसटल वीन जर्मनी में, हॉलैंड शायद, हाँ वहां पर इंडिया पाकिस्तान का मैच था चैंपियंस ट्रॉफी का, हॉकी का, एंड इंडिया वॉज ट्रेलिंग 4-0, पाकिस्तान से 4-0 से हार रही थी इंडिया, और उस मैच को इंडिया ने 7-4 से जीता था। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि वो मैच क्या रहा होगा। एक तो इंडिया पाकिस्तान, दूसरा पाकिस्तान से आप पिछड़ रहे हैं 3 या 4 गोल से, और उसके बाद 7-4 से इंडिया ने जीता, और उसके बाद इंडियन प्लेयर्स ने जो मैदान के चक्कर लगाए हैं, जो तिरंगा उठा करके जो वो घूमे हैं, आज भी जब मैं आपसे कह रहा हूं तो पूरे शरीर में एक सेरन होती है उस दृश्य को याद करके। वो अद्भुत था। मैंने आप मैं शायद मैंने उस चीज को शायद शब्दों में बयान नहीं कर पा रहा हूं, बट वो अद्भुत था, मैं सिर्फ यही कहूंगा। तो इस तरह की चीजें हुई हैं जब भारत ने कमबैक किए हैं, बहुत तगड़े किए, और आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं तारीफ करूंगा आकाशवाणी की भी, मैं फिर उसमें लेकर के आऊंगा न्यूज की। उस समय मुझे याद है कि जिस मोमेंट पे मैच खत्म हुआ, आकाशवाणी में कोई न्यूज चल रही थी, न्यूज वॉज ऑन एयर, उन्होंने कहा संजय तुम करोगे, मैंने कहा डायरेक्ट उसको आप वो कीजिए, टैग कीजिए, उन्होंने डाला और मैंने उस न्यूज के भीतर वो खबर दी और डिस्पैच दिया। तो वो जो एक संतुष्टि है ना, वो एहसास अद्भुत है। और इस तरह के कई मौके आए, मैंने ओलंपिक्स में कई बार देखा है, इंडियन एथलीट को भी देखा है, इस बार तो टोक्यो में बहुत अच्छा किया, स्पेशली जब तिरंगा ऊपर जाता है तो आप चाहे आप एथलीट हो, चाहे आप कमेंटेटर हो, चाहे आप स्पेक्टेटर हो, कुछ भी हो, आप यकीन मानिए कि आंखें गीली होना बहुत लाजमी है, बहुत स्वाभाविक है, और वो चीज है ना, वो हमेशा याद रहती। तो ऐसे कई लम्हे आए हैं, एक का मैंने जिक्र किया जो चैंपियंस ट्रॉफी का था, जहां इंडिया वाज ट्रेलिंग 7-4 और उसके बाद इंडिया ने उस मैच को जीता था। संजय जी, आपका तो आप तो शब्दों के जादूगर हैं, तो आपने जिस तरह से एक्सप्रेस किया, तो आई बिलीव कि एवरीबॉडी वुड हैव गॉट thrilled and excited with that feeling which you were actually trying to convey. So thank you for what all you told us in this session. It was really enthralling. Now I will request to the students, we will move to the last segment of the program, and I will ask the students to please come over, whosoever wants to ask the questions, and put up your questions to Sanjay Banerjee ji. Good afternoon, sir. गुड आफ्टरनून शिव, कैसे हैं आप? सर बहुत बढ़िया। सर मेरा सवाल आपसे है कि आपने इतने ओलंपिक्स की कवरेज की, आप प्रो कबड्डी भी लगातार कर रहे हैं, इस बार भी आपने ओलंपिक्स की कवरेज की, तो सर आपने अभी तैयारी की भी बात करी कि जो यंगस्टर्स आ रहे हैं वो उतनी तैयारी नहीं करते, सर ओलंपिक्स में इतने सारे स्पोर्ट्स हैं, तो मुझे ये जानना है कि ओलंपिक्स के जो बिहाइंड द सीन्स होता है कितनी तैयारी लगती है, बिकॉज सर सो मेनी स्पोर्ट्स, सो मेनी प्लेयर्स, सो मेनी एथलीट्स, कितनी प्रिपरेशन लगती है उसके पीछे? आंसर एक और इससे जुड़ा हुआ सवाल है जी, सर जब आप कमेंट्री बॉक्स में होते हैं, जैसे हमने इस बार भी देखा हॉकी की टीम ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस किया, हमने कमेंट्री के सीन्स भी देखे कितने इमोशनल सब हो गए थे जी, उन इमोशंस को काबू में रख के, कंट्रोल में रख के, पर दर्शकों को दिखे वो इमोशंस, वो कैसे आपने कैसे मैनेज करते हैं वो, आप इतना एक्सपीरियंस आपको है तो? देखो शिव, ऐसा है कि मल्टी स्पोर्ट्स जो भी होगा, चाहे वो ओलंपिक हो, चाहे वो एशियन गेम्स हो या कॉमनवेल्थ गेम्स हो, उनके लिए तैयारी किसी भी क्रिकेट सीरीज की तैयारी से 10 गुना ज्यादा लगती है। आपको 1 महीने पहले से, एक तो जो इंडिया का कॉन्टिंजेंट होगा उसके एक एक एथलीट के बारे में आपके पास प्रोफाइल आपके पास होना चाहिए। दूसरा, अगर सपोज आपको पता है कि आज आपको मॉर्निंग में करना है और मॉर्निंग में ये इवेंट्स हो सकते हैं, क्योंकि शेड्यूल तो ओलंपिक का बहुत पहले से आ जाता है, तो उसके हिसाब से आप वो स्पोर्ट्स, अब क्या होता है कि कोई भी कमेंटेटर उसके 6-7 स्पोर्ट्स तो ऐसे होते हैं जो वो कर चुका होता है या कर रहा होता है, तो उसमें उसे बहुत दिक्कत नहीं होती, लेकिन बाकी स्पोर्ट्स को समझने के लिए एक बहुत अच्छी चीज अभी पिछले कुछ वर्षों में आ गई है जो हमारे समय में नहीं हुआ करती थी, गूगल बाबा।
तो उस पे आप जाइए और वहां से आप दुनिया भर की कोई भी चीज समझ लीजिए। लेकिन हाँ, उस अब उस पे जो लिखा होगा, आप अगर अक्षरशः उसको बिना समझे पढ़ेंगे या वो करेंगे तो शायद वो कमेंट्री होगी नहीं, वो कुछ और बन जाएगा। तो इसलिए वहां मेहनत करनी पड़ती है और प्रैक्टिकल देखने पड़ते हैं। आप YouTube पर जाइए, उस इवेंट के जो मैचेस हैं पुराने उनको देखिए और ये समझने की कोशिश कीजिए कि अगर जिस स्पोर्ट्स को आप नहीं जानते उसके लिए मैं कह रहा हूं, जिसको जानते हैं उसके लिए आपको इसकी जरूरत नहीं है। और दूसरी बात क्या है कि ओलंपिक जैसे स्पोर्ट्स की एक बहुत बढ़िया वेबसाइट होती है, बहुत ही प्रोफेशनल। तो आप जिस समय कमेंट्री कर रहे होते, सपोज हम कमेंट्री कर रहे हैं, आपने ये भी देखा होगा कि कमेंट्री करते हैं, सपोज हम बास्केटबॉल की कमेंट्री चल रही है, बास्केटबॉल में करते करते अचानक हमारा प्रोड्यूसर बोलेगा कि हम एथलेटिक्स में चल रहे हैं। अब हमें तो नहीं पता है कि एथलेटिक्स में क्या हो रहा है, लेकिन एथलेटिक्स में हम जैसे ही जाएंगे तो टेलीविजन पर आ जाएगा कि 100 मीटर ये बटरफ्लाई या स्विमिंग का ये जो भी एक आ जाएगा। आपको तुरंत अपना लैपटॉप पर उस वेबसाइट पर वहां जाना है, उसको क्लिक करना है, लाइव आ जाएगा कि ये अभी इवेंट चल रहा है, ये एथलीट इस समय अपनी वो पेश कर रहा है। आप उस एथलीट को क्लिक करेंगे, उसके प्रोफाइल में 5-6 पॉइंट्स होंगे, आप उसमें से 2 प्रोफाइल के पॉइंट्स पढ़ देंगे, लोगों को लगेगा कितना जानकार है। तो हम लोग उतने जानकार होते नहीं हैं, लेकिन हाँ इन सब चीजों से काफी मदद मिल जाती है और ये आपको बिल्कुल अपडेटेड रहते हैं। और लेकिन हाँ, ये बड़े इवेंट में ही इस तरह की वेबसाइट्स होती हैं, आमतौर पर जो छोटे मोटे इवेंट्स हैं उसके लिए तो आपको खुद प्रिपेयर करना होता है। गुड आफ्टरनून सर। जी इशिका जी, तो मेरा सवाल यह है कि वो एक क्या एडवाइस है जो आप वो 21 या 22 साल के संजय बैनर्जी जी को देंगे कि एज अ स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट वो एक क्या चीज थी जो आप तब करना चाहते थे पर वो नहीं कर पाए? ये अच्छा सवाल है इशिका। मुझे लगता है कि ईमानदारी से कहूं तो मैंने जो जो सपने देखे थे वो पूरे किए, लेकिन हाँ कसक तो रह जाती है जिंदगी में, बहुत कुछ मेरी भी रह गई। शायद एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट के तौर पर मुझे लगता है कि मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट्स के कवरेज में मुझे और बेहतर करने की जरूरत थी। अब क्या होता है कि जब आप इतना एक साथ करते हैं ना तो बहुत अंदर नहीं जा पाते हैं किसी भी इवेंट में। जब ओलंपिक में इंडियन टीम जा रही है तो आपने प्लेयर्स की लिस्ट देखी, उसके हिसाब से आप तैयार हो गए, लेकिन वो प्लेयर वहां तक पहुंचा कैसे, ये भी आपको बहुत जानने की जरूरत होती, तो आप उतना नहीं कर पाते हैं। इसकी एक कसक रह गई, शायद वो मुझे और ज्यादा करना चाहिए। विनायक। नमस्कार सर। सर मेरा सवाल ये जी। सर मेरा सवाल ये है कि जैसे भी हमने टोक्यो ओलंपिक्स देखे उस टाइम पे ये हुआ था कि इंडिया और इंग्लैंड की क्रिकेट सीरीज चल रही थी, पर लोगों ने दिलचस्पी दिखाई टोक्यो ओलंपिक्स के प्रति। करेक्ट। और लास्ट दिन नीरज चोपड़ा का गोल्ड मेडल भी आया, नीरज चोपड़ा जी का। तो मेरा ये सवाल ये है कि समर ओलंपिक गेम्स से ज़्यादा मेडल तो पैरालंपिक गेम्स में आए, पर तभी भी ज़्यादा हाईलाइट हमें देखने को मिली जो एथलीट से नीरज चोपड़ा हो गए उनको, तो ऐसा क्या, इसका क्या रीज़न है कि पैरालंपिक्स इतना पीछे है, मतलब इतने गोल्ड मेडल आने के बाद? ऐसा है कि पैरालंपिक का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे लिए भी कोई बहुत पुराना नहीं है। पैरालंपिक की जो चर्चा है, पैरालंपिक का जिक्र आपने हाल फिलहाल 10-15 वर्षों से 20 वर्षों से शायद सुना होगा। इससे पहले तो जो समर ओलंपिक है, ओलंपिक में भी तीन है, एक समर ओलंपिक है, एक विंटर ओलंपिक है और एक पैरालंपिक है। तो विंटर ओलंपिक के बारे में भी हम लोग बहुत ज्यादा नहीं जानते हैं क्योंकि वो आइस पर ही होता है और हमारे यहाँ उस तरह की सुविधा नहीं है। एक शिव केशवन है जो लगातार भारत को विंटर ओलंपिक में रिप्रेजेंट कर रहे हैं पिछले 3 या 4 बार से। तो उसके अलावा विंटर ओलंपिक्स की भी हमें बहुत जानकारी नहीं, लेकिन पैरालंपिक में अब धीरे धीरे चूंकि इंडिया अच्छा कर रहा, अब तक वो कंसंट्रेशन नहीं था उस पर, लोग बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते थे, लेकिन इस बार जो प्रदर्शन उन्होंने किया वो हैरतअंगेज प्रदर्शन किया है। और हमारी एक कमजोरी है, मैं इसे कमजोरी मानता हूं, मैं इसे मजबूती नहीं मानता हूं। उसकी वजह यह है कि हम हमेशा उगते सूरज को प्रणाम करते हैं, हम उन बच्चों को तैयार करने में मेहनत नहीं करते हैं जो गांव देहात से निकल करके बढ़िया एथलीट बन सकते हैं। जब वो बन जाते हैं
तब हम उनको करोड़ों इनाम देते हैं, उनको बंगले देते हैं, उनको प्लॉट्स देते हैं, और इससे उनकी जो मति है वो भ्रष्ट हो जाती है कई बार, और वो गलत रास्तों पर चले जाते हैं। लेकिन तुमने पैरालंपिक का जिक्र किया है, पैरालंपिक में इस बार जो इंडिया का परफॉर्मेंस रहा है, आई एम श्योर कि आने वाले समय में उसका भी इंपॉर्टेंस बढ़ेगा। लेकिन समर ओलंपिक, वही फर्क है जो पुरुष क्रिकेट और महिला क्रिकेट में फर्क है, तकरीबन वही फर्क अभी समर ओलंपिक और पैरालंपिक में है। बट आई एम श्योर के धीरे धीरे पैरालंपिक का भी इंपॉर्टेंस, जैसे जैसे हम मेडल लेकर के आएंगे, तो वो बढ़ता जाएगा। अनन्या वर्मा, यू आर देयर टू आस्क द क्वेश्चन? और संजय जी हमारे कलीग हैं मोहम्मद कामिल, जो इसको हमारे यहाँ जो जर्नलिज्म मास कम्युनिकेशन का कोर्स में उस कोर्स है उसमें स्पोर्ट्स जर्नलिज्म एक सब्जेक्ट है। क्या बात है। और मोहम्मद कामिल उस सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं, जो हमारा डीएमई की स्पोर्ट्स सोसाइटी है उसका काम भी देखते हैं, तो वो आप कुछ पूछना चाहेंगे। जी जरूर सर। सबसे पहले तो मैं माफी चाहूंगा सर कि मेरा कैमरा थोड़ा सा इस टाइम खराब है, तो कोई बात नहीं, ठीक से देख नहीं पाएंगे। तो आपको मैं काफी देर से सुन रहा था और आपकी जो आवाज है उसकी तारीफ किए बगैर मैं यहाँ पे रुक नहीं पाऊंगा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपको। और एक चीज मैंने नोट करी, आप जिन अल्फाजों का इस्तेमाल कर रहे थे, खास करके मैंने उनको लिखने की भी कोशिश करी एक डायरी में, और मैंने पाया कि काफी उर्दू के शब्दों का इस्तेमाल है और उर्दू पे हम बात भी बहुत करते हैं। इवन मैं अपने क्लास में भी बिल्कुल उन स्टूडेंट से जरूर ये बात करता हूँ। तो आपने बंगला का जिक्र किया, हिंदी का जिक्र किया और आपने इंग्लिश का भी जिक्र किया, मैं आपसे बस एक चीज ये पूछूंगा स्टूडेंट्स के कॉन्टेक्स में, खास करके प्रैक्टिस की जब बात आती है तो स्टूडेंट्स को ये उर्दू के जो शब्द हैं इनको किस तरह से प्रैक्टिस करना चाहिए और इनको कैसे इनकॉर्पोरेट करें अपनी कॉमेंट्री में या अपनी जो भी टॉक्स बनाते हैं, ताकि जिस तरह का आपका प्रेजेंटेशन है या उस तरह उस चीज को अगर वो छू पाए कभी। देखिए कविन साहब, मुझे लगता है कि उर्दू के जिन शब्दों का अल्फाजों का हम इस्तेमाल करते हैं वो बहुत बोलचाल वाले हैं, जो हमारी भाषा में पूरी तरह से मिक्सअप है। आप भी जब बात करते होंगे किसी से तो शायद ये शब्द अपने आप आपके उसमें जुबान पे आते होंगे। तो मेरा ये मानना है कि एक तो उर्दू भाषा मुझे सबसे खूबसूरत भाषा लगती है, और मुझे लगता है कि वो हिंदी के माथे की बिंदी है। उर्दू, हिंदी जो भाषा है उसकी सुंदरता उर्दू से भी है। आप अगर हिंदी में उर्दू को मिक्स करते हैं तो वो एक अलग चीज बनकर के आती है, वो बड़ी खूबसूरत चीज बनकर के आती है। तो एक वर्ड, दो वर्ड अगर बच्चे बातचीत में, एक दूसरे से बातचीत में, आपके साथ बातचीत में सीखें, उसे नोट करें और इस्तेमाल करें, जैसे ही एक बार इस्तेमाल करेंगे वो धीरे धीरे फ्लो बढ़ता जाएगा और वो बड़ा नेचुरल लगने लगेगा। तो ये तो बच्चों पर है, अगर वो सीखना चाहेंगे, करना चाहेंगे तो ये बहुत ही आसान है, इसमें कोई भी मुश्किल नहीं है। और उर्दू बोलने में तो मजा भी आता है। अब देखिए आप इंप्रेस हो गए, मुझे अच्छा लगा। तो उर्दू की खासियत यही है। गुड इवनिंग सर। सर मैं अनन्या वर्मा, सेकेंड ईयर पीजीएमसी से। सर मेरा क्वेश्चन ये था कि हम एज अ रेडियो एंकर करियर स्टार्ट कैसे कर सकते हैं, मतलब स्टार्ट कहाँ से करना है, मतलब करना है ये पता है पर कहाँ से करना है ये नहीं पता। अच्छा बेटा, अभी आप सेकेंड ईयर में हैं? यस सर। अच्छा तो ग्रेजुएशन तो हो गया ना तुम्हारा? नहीं नहीं नहीं, ये ग्रेजुएट, संजय जी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स ही हैं। ओके, अंडर ग्रेजुएट। ओके, तो पहले तो तुम्हें ग्रेजुएशन पूरा कर देना है, ठीक है? ग्रेजुएशन करने के दौरान तुम्हें अपने आप को मांझ लेना है, एकदम अखबार पढ़ो, जोर जोर से पढ़ो, घर में लोग परेशान हो, तुम्हारा मजाक उड़ाएं, तब भी तुम पढ़ो, ठीक है? उसको जब तुम पढ़ोगे तुम्हारा अपने आप फ्लो आ जाएगा। अखबार पढ़ते समय कॉमा पंक्चुएशन कहां देना है ये तुम्हें समझ में आ जाएगा। ये आज के चैनल्स को मत सुनो बहुत ज्यादा, न्यूज चैनल्स को तुम बिल्कुल मत सुनो, ठीक है? इससे तुम जो भी समझती हो हिंदी वो भी भूल जाओगी। तो तुम ये चीजें पढ़ो जो मैं बोल रहा हूं, तुम अखबार नियमित तौर पर पढ़ो। और जब ग्रेजुएट हो जाओ तो उसमें कई रास्ते हैं। एक तो आकाशवाणी में एक वो कोर्स होता है, मुझे एग्जैक्टली उसका नाम नहीं अभी याद आ रहा है,
वो कोर्स करना होगा, शायद 3 महीने का कुछ ऐसा कोर्स है वो, और उसके बाद वो फिर आपको उसमें आप पात माने आप क्वालिफाई कर सकती हो एंकर के लिए, अनाउंसर के लिए। लेकिन अब बहुत सीमित नहीं है संभावनाएं, अब विशाल है। रेडियो का जो मार्केट है आने वाले 5 सालों में लिख लो वो टेलीविजन को पीछे छोड़ने वाला है, और उसकी वजह है ये पॉडकास्ट, ये एफएम चैनल्स, आने वाला समय इनका है। तो अगर आकाशवाणी में संभावना नहीं बनती है तो प्राइवेट एफएम चैनल्स में कोशिश करो, पॉडकास्ट शुरू करो, वो तो फ्री में तुम शुरू कर सकते हो, अपने घर पे बैठ करके शुरू कर सकते हो, और उसके लिए तुम्हें ग्रेजुएट होने की जरूरत नहीं, अभी से तुम पॉडकास्ट बनाओ, जिस चीज में भी तुम्हारा इंटरेस्ट हो, जिस फील्ड में तुम्हारा इंटरेस्ट हो। अगर तुम फिल्मों में इंटरेस्टेड हो, फिल्मों में बनाओ, ड्रामा में इंटरेस्टेड हो, ड्रामा में बनाओ, आम जिंदगी में इंटरेस्टेड हो, सोशल इश्यूज पे अगर इंटरेस्टेड हो, तुम उस पर पॉडकास्ट बनाओ ना। पॉडकास्ट क्या है? पॉडकास्ट तुम्हारे मन की भावनाएं हैं, तुम लिखो उनको, पढ़ो और पॉडकास्ट में डाल दो। तुम्हारा एंकर का जो पॉडकास्ट है ये फ्री है और काफी फेमस भी है ना, तो उसको डाउनलोड करके तुम करो, ये इस काम को तुम अभी से शुरू कर दो, अगर तुम सचमुच गंभीर हो और सचमुच सीरियस हो। तो चलते हैं कार्यक्रम की समाप्ति की ओर। संजय जी, इस कार्यक्रम में भाग लेने, हमारे साथ इतनी लंबी चर्चा करने और हमारे छात्रों को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको इंस्पायर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर साहब धन्यवाद आपका और सुष्मिता जी का और तमाम कामिल साहब का, जो भी हमसे जुड़े तमाम का। वजह ये कि आप लोगों ने मुझे अवसर दिया, अपनी बात रखने के लिए एक प्लेटफॉर्म दिया, और सबसे बड़ी बात कि मुझे लगता है कि मैं अगर आने वाली जनरेशन को, आने वाले बच्चों को एक आना भी मेरी किसी बात उड़े शायद जज जाए और वो कुछ अच्छा कर ले, तो मैं समझूंगा कि मेरा काम पूरा हो गया। थैंक यू। The first impression that comes to our mind about any college, tall buildings, big classrooms, large lobby areas, thick books, IT labs, assignments, class tests and projects, nothing besides that. Every hour, minute, second spent here help us carving and shaping our persona, cultivating innovative mindsets for the challenging world. Learning is a lifelong process. Sharing knowledge, inculcating values of life, spark the innovative horizons of mind. Fun and frolic is the nature of every nook and corner here. A daily dose of thrill, we are sure to get here.